हाय गाइस, वेलकम टू 75 डेज टू सीईटी वीडियो। तो दिस वीडियो विल गिव यू द ओवरव्यू अबाउट हाउ टू प्रिपेयर फॉर सीईटी एग्जाम इन द लास्ट 75 डेज। ऑलराइट, सो दैट्स पार्ट ऑफ माय जेबीआईएमएस ड्रीम टीम प्रोग्राम व्हिच इज अ जेबी 120 प्रोग्राम। दिस ईयर माय टारगेट इज 75 स्टूडेंट्स विल बी इन जेबीआईएमएस बिकॉज ऑफ वाया सीईटी किंग। सो दैट्स माय टारगेट। यप, यू टारगेट टू गो टू बी स्कूल, गो टू JB, but my target is to send you to JB. Yep. So that's my target this year, and I'm working 16 hours every day to reach the target. Hopefully you are working as well hard. Yep, how we got that number is because last year we got 54 students in JB from CET King. Except for rank 5 and rank 9, everyone have joined CET King. Yep, so 8 out of 10 toppers were there in CET King last year. So because of that number, I can safely say yes, this year target 75 can be achieved. Alright, so now I move to the part which you people are looking for. Fine, what I want to talk about now is that from today exactly 75 days are remaining for the CET now. Okay, ek do din chhod do, abhi anyway not going to study for the next few days. There is more of a holiday period for you people. So I'm starting from Jan 1st point of view. Jan 1st onwards we got exactly 75 days for the exam. Fine, so we got Jan ka complete month, Feb ka complete month and half month for the March. So full Jan, full Feb, March 15. Fine. So let's talk about this time. Now I want you to complete your syllabus in next 1 month. Obviously, if you are starting today, you can't complete everything in this time. Fine. So at least if you are following seating the books, so at least tumhara har chapter ka 30-30 question kar lo. 30 question per chapter is more than sufficient for your exam. Basically what I want to do is at least by Jan end you should know ki exam mein aata kya hai. Har topic ek bar dekho na chahiye. There should not be any new topic for you. Fine. Because after that we can go to the advanced stage. Alright. So first we are going to revise everything by Jan end. Then we are going to pick up everything again and do it again. 30 question abhi kar liya. So remaining 20 question we will do in the phase 2. Fine. Because Jan end I am going to divide you people into 3 teams. 140, 130 people scoring, 130 plus will be separate. By the way, people who are JB ka cutoff this year, I am predicting around to be 135 to worst case 140. Okay. 10 mark kam ho gaya because paper is online now. So cutoff will fall. Okay. So 130 plus is your wale alag ho jayenge. Then 100 to 130 wale alag and less than 100 wale alag. Fine. Less than 100 wale 100, obviously your books and mocks remain same, but your strategy will change. Suppose you are in 100 ka range, your first target is to get from 100 to 130. Then we'll get from 130 to 130 plus. Fine. Those who are in 130 plus ka range, I'm going to take 5 mocks a week. Fine. Every week we are going to meet extra on and above your coaching. 1 hour every week we are going to meet, maybe on the weekend, maybe some other day. तो इसमें मेरा पूरा गाली वाली दूंगा, इट्स पार्ट ऑफ माय जॉब, बिकॉज दिस टाइम आई एम वेरी मच स्ट्रिक्ट अबाउट माय रिजल्ट्स। दिस टाइम मैंने अभी ऑलरेडी फेसबुक पे डाल दिया कि 75 स्टूडेंट्स विल बी इन जेबी फ्रॉम सीईटी किंग, तो आई हैव टू मेक श्योर एंड ट्रस्ट मैं वर्किंग 16 आवर्स अ डे। कल परसों से लेकर आज तक मैं सिर्फ 6 घंटे सोया हूँ एंड इट्स एवरी टाइम आई वाज मेकिंग ऑल दिस पीपीटीज। ठीक है, तो होपफुली तुम भी शायद उतनी मेहनत कर रहे होगे, दिस अजम्पशन। ठीक है, ऑलराइट, सो एनीवे जो भी है, तो ये अपना फेब के आने के बाद लास्ट 45 डेज आई वांट टू कंट्रोल। फाइन, इसमें स्पेशली तो वंस वी आर डूइंग दिस थिंग एडवांस स्टेज वी गोइंग टू गो थ्रू एवरी टॉपिक अगेन। लास्ट 15 डेज अगेन सब छोड़ दो। इफ यू आर वर्किंग आई वुड रिकमेंड यू टू टेक अ लीव फॉर 15 डेज एंड लास्ट 15 डेज आई विल बी लॉन्चिंग अ सेपरेट 15 डेज का प्रोग्राम्स एट योर होम। यू डोंट नीड टू ट्रेवल एवरी डे बट डेली का रिकॉर्डिंग विल बी अवेलेबल फॉर यू। सो आई विल गिव यू द टॉपिक वाइज कि आज ये करो कल ये करो। लास्ट 15 डेज आई वॉन्ट टू कंट्रोल ऑन द डेली बेसिस। ठीक है, तो रोज का मेरे को 10 घंटा चाहिए। तुम कैसे निकालोगे तुम्हारी प्रॉब्लम, इसलिए अगर जॉब छोड़ दोगे 10 दिन के लिए तो अच्छा रहेगा। फाइन, प्लस वी आर गोइंग टू सॉल्व ऑल सीईटी का एक्चुअल पेपर्स 2012 से लेकर 2006 तक का इन द लास्ट 15 डेज। ठीक है, ऑलराइट, सो लेट्स नॉट टॉक, सो दैट वाज द ओवरव्यू। सो लेट्स नॉट टॉक अबाउट दिस फेज। लास्ट 45 डेज छोड़ दो। ठीक है, वी आर गोइंग टू रिवाइज एवरीथिंग। Now my target is this 1 month, next complete 1 month. So how to strategize yourself for the next 1 month is, these are your 100 mark ka CET, which is your dirty CET, all the topics which are
बैड इन सी ई टी, ठीक है, तुम्हारा बिग बॉस अगर देखते हो तो उसका हेल वाला पार्ट फाइन. सो योर ऑब्जेक्टिव इज टू कंप्लीट दिस 100 मार्क का पेपर इन नेक्स्ट वन मंथ, क्योंकि एक बार तुम्हारा वीक एरिया इंप्रूव हो गया तो पार्टी इज ऑन. और अगर अभी वीक एरिया इंप्रूव नहीं कर पाए तो तुम जो मर्जी कर लो तुम वीक एरिया इंप्रूव नहीं कर पाओगे, बिकॉज जैसे एग्जाम पास आ जाएगा तुम नहीं कर पाओगे. एंड मैं ही तुमको बोलूँगा मार्च में आके कि भैया अभी अपना वीक एरिया छोड़ो, जो तुम्हें आता वो करके आओ पेपर में, ठीक है. सो दीज आर द टॉपिक्स विच यू हैव टू कवर इन द नेक्स्ट वन मंथ. नंबर वन इज योर विजुअल रीजनिंग, 30 मार्क्स. ट्रस्ट मी एवरी वन इज स्लीपिंग. तुम कहीं भी क्वेश्चन में जाकर पूछ लो कि विजुअल के दिन हमें कुछ चार्ट भी नहीं हुआ. एंड वील बी डूइंग टोटल 10 वर्कशॉप्स बाय जैन एंड, ठीक है, बिकॉज दैट इज द इम्पॉर्टेंट टॉपिक. नंबर टू इज योर विजुअल रीजनिंग. ये तुम्हारे दो टॉपिक हैं, वो 30 मार्क का, वो 50-20 मार्क का, टोटल 50 मार्क का, विच इज द डर्टी सी द वर्स्ट केस सीटी. ये तो ये 5-4 वाला डर्टी हो गया, सबसे गंदा क्वेश्चन टॉपिक, ठीक है. ये दो टॉपिक के बिना तुम जेबी नहीं जा सकते, और ये दो टॉपिक छोड़ दो तो सीटी में कुछ है भी नहीं, बाकी सब कोई देखा नहीं, बॉड मार्क्स कुछ है ही नहीं, सब बेकार है. दीज आर योर मेन टू टॉपिक्स जो तुम्हें बचाएगा या डूबेगा, जो लेके डूबेगा, ठीक है. सो दिस वर द मेन टू एरियाज. इफ आई गो डाउन इन टू दैट, देन थर्ड टॉपिक इज पजल्स जो 20 मार्क आएगा, एंड RC जो 15 मार्क आएगा. दीज आर द सेकेंड टू एरियाज विच आर डिफिकल्ट. इफ यू थिंक कैट वॉज टफ, RCs ऑफ CET विल बी मोर डिफिकल्ट देन कैट का RCs. सॉरी, कैट का पजल्स, आई एम टॉकिंग अबाउट द पजल्स. CET का पजल्स आर द मोस्ट डिफिकल्ट पजल एवर सी, ठीक है. सर्कुलर वाला क्वेश्चन देखे कभी, 6 लोग हैं, 6 पीपल आर सिटिंग ऑन सर्कुलर ट्रैक, सर्कुलर टेबल, फाइन. CET में क्वेश्चन 2 साल से आ रहा है कि सम पीपल आर सिटिंग इनसाइड, सम पीपल आर फेसिंग आउटसाइड. ये क्वेश्चन तुम्हें कहीं नहीं मिलेगा, किसी भी बुक में नहीं मिलेगा, ठीक है. सो आई एम कीपिंग होल्डिंग ऑन टू ऑल दिस थिंग फॉर द फेज टू. वो करने के लिए तुम पहले नॉर्मल क्वेश्चन करके दिखाओ, जो बेचारा कभी देखा ही नहीं क्वेश्चन, तुम्हारा स्कोर कहाँ से आएगा, ठीक है. सो दैट विल डू ऑन द फेज टू के लिए, अभी नहीं, फाइन. राइट नाउ फॉर एग्जाम्पल वी विल डू स्टेटमेंट एजम्पशंस, स्टेटमेंट कंक्लूजन, स्टेटमेंट इन्फ्रेंस. 3 टॉपिक सेपरेट, लेकिन CET में कंबाइंड आएगा. एक ही पैसेज के ऊपर 10 क्वेश्चन, वन पैसेज ईच विद फाइंड आउट विच आर द फॉलोइंग लाइन इज अ स्टेटमेंट, विच इज द कंक्लूजन, विच इज अजम्पशन. या तुम इंडिविजुअल तुम निकाल नहीं पाओगे तो तुम कंबाइंड करके कहाँ से निकालोगे, ठीक है. दैट दिस 10 मार्क्स इज गोइंग टू बी स्केरी 10 मार्क्स. ये सारा यहाँ पे आएगा, ठीक है. अपार्ट फ्रॉम दिस योर परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन प्रॉबिलिटी, दिस इज अनदर 5 मार्क्स का स्केरी एरिया विच नॉर्मली पीपल डोंट डू. इनमें से प्रॉबिलिटी इज मोर इम्पॉर्टेंट देन PNC, ठीक है. परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन सीरीज का क्वेश्चन 5 मार्क का, 5, 15, 45, दैट इज अगेन डर्टी इन CET. इवन दो इट लुक्स ईजी बट नॉट दैट ईजी. ये सीरीज का क्वेश्चन टफ आएगा एक. एंड डिडक्शंस 5, सिलॉगिज्म्स. सो ये तुम्हारा 100 मार्क का है, द पेपर विच इज़ योर डर्टी पेपर. सो विजुअल रीजनिंग, वर्बल रीजनिंग 50 मार्क, पजल्स RC 35 मार्क्स, एंड परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन प्रॉबिलिटी सीरीज डिडक्शंस. ये टॉपिक नोट कर लो अगर चाहिए तो, और ये किए बिना तुम आगे नहीं जा सकते, और ये तुम्हें अभी ख़त्म करने पड़ेंगे, ठीक है. इफ़ यू वॉन्ट मी टू रिपीट दिस टॉपिक 10 टाइम, आई डोंट माइंड दैट. इन सब का रिकॉर्डिंग इज ऑलरेडी अवेलेबल इन योर डैशबोर्ड, एक्सेप्ट फॉर विजुअल रीजनिंग का अभी, सॉरी वर्बल का नहीं हुआ अभी तक, बिकॉज वर्बल आई एम स्टिल डूइंग दैट, फाइन. बट अदर एवरीथिंग एल्स इज ऑलरेडी इन द डैशबोर्ड. और ये स्टार्ट कर दो अभी से, ठीक है. वी आर मीटिंग 4 टाइम्स अ वीक, सो आई विल अरेंज अकॉर्डिंगली दैट वंस इन अ वीक, लाइक 2 आवर्स 4 टाइम्स. 1-2 आवर्स विल वर्क ऑन क्वांट, बिकॉज एनी वे यू हैव टू वर्क ऑन योर क्वांट फॉर योर मैट, सी मैट एंड अदर एग्जाम्स. CET में ज़्यादा नहीं आएगा, लेकिन बाकी जगह तो आएगा. एंड दिस इज मैथ्स प्लस DI. फॉर एग्जाम्पल लास्ट संडे वी डिड मैथ्स, नेक्स्ट संडे विल डू DI, फाइन. सो क्वांट एंड DI 2 आवर्स, वर्बल 2 आवर्स. फॉर एग्जाम्पल एवरी थर्सडे वी आर डूइंग वर्बल फ्रॉम नाउ टिल योर CET, फाइन. सैटरडे 2 आवर्स लॉजिक, एंड संडे 2 आवर्स विजुअल रीजनिंग एंड वर्बल रीजनिंग. बेसिकली तुम मेरे को जब भी देखोगे, आई विल बी ऑलवेज विद माई iPad एंड प्रोजेक्टर टीचिंग वर्बल रीजनिंग. वो तो मैं करवा रहा हूँ, चाहे अपन 5 क्वेश्चन करें, बट आई नीड टू फीड यू दिस टॉपिक, बिकॉज ये करना है, अदरवाइज यू इग्नोर. अगेन पब्लिक घर जाएगी, फिर मैथ्स के ऊपर आ जाएगी, घुमा फिरा के पब्लिक मैथ्स करती है.
ठीक है, इंग्लिश हमसे होता नहीं है तो बच्चा मैथ्स एक ही चीज़ अपन को आती है घुमा कर आके मैथ्स। यार मैथ्स के बुक के 25 चैप्टर, हर चैप्टर एक एक मार्क का भी नहीं आने वाला। लॉजिक की बुक का एक एक चैप्टर 5-5 मार्क का आएगा। सो विच इज़ मोर इम्पॉर्टेंट? ठीक है, सो प्लीज़ मैथ्स इज ओवर, मैथ्स का काम खत्म हो चुका है अभी। पूरा काम तुम्हारा लॉजिक है, इन दिस वर्बल रीजनिंग एंड विजुअल रीजनिंग। तुम कहीं भी किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट पास जाके पूछ लो, तुम्हारे दोस्त जहाँ पे गए हैं कि वर्बल रीजनिंग के नाम पे क्या सिखाया है, कुछ भी नहीं। एंड वी विल बी टेकिंग 10 वर्कशॉप ईच ऑफ देम। ठीक, अभी तो बड़े प्यारे प्यारे टॉपिक दे रहे हो, अभी तो बेकार टॉपिक आना है, मैंने कंबाइन एवरीथिंग इनटू वन थिंग, और उसका क्वेश्चन किसी भी बुक में अवेलेबल नहीं है। सब वो क्वेश्चंस अलग आते हैं, हाँ, दे हैव इवॉल्वड बट दे आर बेस्ड ऑन दैट व्हाट वी आर डूइंग टुडे। स्टेटमेंट, कोर्स एंड एक्शन, स्टेटमेंट, कंक्लूजन, अजम्पशंस विल बी कंबाइन इनटू वन। कॉज एंड इफेक्ट अलग हो गया, वो सब आता रहेगा। आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट स्टेटमेंट, अजम्पशन, इन्फ्रेंस, दे विल बी कंबाइंड। ठीक है, नहीं करेंगे, तुम टेंशन मत लो। तुम्हारा जैन एंड तक सिलेबस खत्म करो, तुम्हारा वो टारगेट है। कैसे करोगे? तुम जॉब करते हो, तुम्हारी प्रॉब्लम है, मेरे को नहीं पता। मुझे पूरी बुक्स, चारों बुक्स खत्म चाहिए, 30 क्वेश्चन पर चैप्टर, इतना तो कर सकते हो यार। ओनली ब्लू बुक्स, ऑरेंज बुक्स आर आउट नाउ। ऑरेंज बुक्स फॉर सिम्बी नरसिम्हा जी, मैंने पहले कहा था कि December 31st तक खत्म कर सकते हो, तो करो, नहीं तो निकाल के बाहर फेंक दो। सो दीज आर योर 100 मार्क का पेपर विच विल मेक और ब्रेक योर करियर। फाइन, सो गोइंग बैक टू द प्लान विच वी इनिशियली हैड, फाइन, सो जैन मंथ इज योर लास्ट मंथ टू इम्प्रूव ऑन योर वीक एरिया। ठीक है, उसके बाद तुम्हारे पास टाइम नहीं होगा, इसके बाद सिर्फ मॉक्स काम आएंगे। तो फेब शॉर्टकट्स एंड मॉक्स बस। ठीक है, विल कंप्लीट योर सिलेबस एवरीथिंग वंस, सेकंड टाइम, लास्ट 15 डेज में वी गोइंग टू रिवाइज एवरीथिंग अगेन, 3 टाइम वी आर गोइंग टू फिनिश योर सिलेबस बिफोर यू सिट फॉर द एग्जाम। यार इंजीनियरिंग में, BMS में एक बार पढ़ के 60% मार्क्स आ गए, 3 बार पढ़ोगे तो 75 तो आएगा जाएगा, और 75 आपको टारगेट करना है। आउट ऑफ 200 योर टारगेट फॉर JB इज 140, एग्जैक्टली 70% मार्क्स। तो आज के बाद पर्सनल लाइफ छोड़ दो, 99.99 आएगा कि 99.98 आएगा कट ऑफ, तुम्हारे लिए 140 था कट ऑफ। कट ऑफ इसके कम ही रहेगा, ट्रस्ट मी, कट ऑफ विल बी अराउंड 135, बट आई डोंट वांट टू शो यू 135। 135 बोलूंगा तो 120 आएगा फिर, तो तुम 140 लेके चलो, तो चलो एटलीस्ट कुछ तो करके आओ। ठीक है, DI का आई विल बी टेकिंग 3 वर्कशॉप्स। वन वर्कशॉप विच आई एम कीपिंग नेक्स्ट वीक इज डूइंग 30 डिफरेंट टाइप ऑफ DI क्वेश्चंस बेस्ड ऑन वन सेट, एक ही बार चार्ट, उसके ऊपर 30 क्वेश्चन, जितने भी तुम्हारे CET में क्वेश्चन पॉसिबल है, कंबाइंड एवरीथिंग इनटू वन सेट, वो 30 क्वेश्चन कर लो, तुम्हारा सारा टाइप ऑफ क्वेश्चन हो गया। ठीक है, वन थिंग। सेकेंड थिंग, आई स्टार्ट विद माई DI विदाउट पेन का वर्कशॉप, सेकेंड थिंग। थर्ड इज अ पाई चार्ट का LT का वर्कशॉप, बिकॉज CET में हर साल पाई चार्ट का 5 क्वेश्चन आता है, और सिंगल डबल पाई चार्ट, सो दैट आई कीप एज अ सेपरेट वर्कशॉप। तो पाई चार्ट का वर्कशॉप, ये 3 वर्कशॉप के बाद यू कैन एटलीस्ट किक ऑफ एट योर होम, तुम खुद से पढ़ सकते हो। ठीक है, एंड DI ट्रस्ट मी इज मोर इम्पॉर्टेंट देन RC, मोर इम्पॉर्टेंट देन योर मैथ्स, मोर इम्पॉर्टेंट देन योर एनीथिंग एल्स। स्पीड कैसे डेवलप करेंगे? DI मैं करूँ, मैं बैठना है यहाँ पे? DI विदाउट पेन? नहीं, आई एम टॉकिंग अबाउट इन जनरल, देर आर 2 काइंड ऑफ स्पीड इंप्रूवमेंट। वन इज अ शॉर्टकट टॉपिक वाइज, जो अपन अभी कर रहे हैं, हाउ टू सेव योर 5 सेकेंड, 10 सेकेंड पर टॉपिक। देन वील मूव टू द स्ट्रेटजी वर्कशॉप। फॉर एग्जाम्पल, आई बी कीपिंग 2 वर्कशॉप्स इन क्लास। अभी तुम मॉक दोगे, तुम्हारा 120 अटेम्प्ट होगा, स्कोर छोड़ो 200 में से, बिकॉज ऑब्वियसली अभी है नहीं प्रैक्टिस। फाइन, आई कैन प्रॉमिस यू वन थिंग, तुम्हारा 120 से 160 लेके जाना अटेम्प्ट इज वन मॉक फॉर मी, एंड दैट आई एम कीपिंग अराउंड January 15, कि तब तक तुम थोड़े घोड़े बन जाओ, जो भी तुम बच्चे हो इन टर्म्स ऑफ योर प्रिपरेशन, एक बार पूरा खत्म हो जाए तो देन वी कैन मूव टू द स्ट्रेटजी पार्ट। फाइन, सो प्लस आई विल बी कीमिंग 2 वर्कशॉप इन क्लास। वन विल बी CET 2012 का पेपर विल सॉल्व इन क्लास, एंड CET 2011 का पेपर इन क्लास। फाइन, एंड योर टारगेट इज टू बीट माई स्कोर, दैट वॉज माई CET स्कोर, ये तुम्हारा चैलेंज है। ठीक है, एंड यू गॉट 3 मंथ्स का टाइम फॉर दैट थिंग। ठीक है, एक बार MBA कर लो यार, तुम्हारी लाइफ सेट है, फिर तुम जो चीज़ मांगो, जिस चीज़ पे हाथ रखो तुम्हें मिलेगी। ठीक है, ओनली थिंग बिटवीन यू एंड दैट लेवल इज दैट एग्जाम। टुडे इफ आई वांट टू इंक्रीज माय सैलरी डबल, देयर इज नो ऑप्शन, देयर इज नो एग्जाम विच आई कैन नॉट पास, बट देयर इज नो एग्जाम टू मेक माय सैलरी डबल, अनलेस आई स्टार्ट अनदर ब्रांच इन नासिक एंड औरंगाबाद,
बट देर इज नो अदर ऑप्शन टू मेक माई सैलरी डबल. फाइन. तो सी ई टी वॉज द फर्स्ट एंड द लास्ट, एम बी ए बेसिकली ऑल दिस एग्जाम वॉज द फर्स्ट एंड लास्ट वन. एंड फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली आई गॉट थ्रू दैट. एक बार किस्मत में तुक्के से रैंक आ गया और सारी उम्र अभी जेबी के नाम का बैठ खाने वाला हूँ. एक बार रैंक आ गया तो ठीक है. इंटरेस्ट मीन्स अ लाइफ चेंजिंग मूवमेंट. ये तुम्हें अभी समझ नहीं आएगा, जब तुम एम बी ए ना पहुँचोगे तब तुम्हें समझ आएगा मैं क्या बोल रहा हूँ. वेन यू विल सी योर फ्रेंड वर्किंग इन एच एस बी सी बैंक एज असिस्टेंट वाइस प्रेजिडेंट, और तुम साला अभी भी टी सी एल में नौकरियाँ कर रहे हो, नौकरी जो भी आई टी में जो भी तुम कर रहे हो, अभी नौकरी कर रहे हो. दैट विल बी द टर्निंग पॉइंट फॉर यू. ठीक है. तो ढाई महीने तुम्हारे पास है, सारी उम्र अपन ने तीन तीन दिन पढ़ के एग्ज़ाम निकाले हैं, तो टाइम की कमी नहीं है. ट्रस्ट में टाइम बहुत है. तुम कितना एफर्ट लगाते हो दैट इज़ द मेन टास्क. ठीक है, चलेगा. तो ऑल द बेस्ट, दैट्स योर प्लान नाउ. सो इफ यू वॉन्ट टू जॉइन अवर प्रोग्राम यू कैन कॉल अस ऑन 9820500380 और लॉग ऑन टू ceetking.com फॉर मोर डिटेल अबाउट द ऑनलाइन और द प्रोग्राम इन क्लास. या सो वी हैव बोथ द प्रोग्राम, द ऑनलाइन प्रोग्राम एंड द क्लासरूम प्रोग्राम, डिपेंडिंग ऑन वेर यू आर बेस्ड. ऑलराइट, थैंक यू.